हाय दोस्तों, एक बार फिर आपके अपने YouTube चैनल पर आपका तहे दिल से स्वागत है। आज का हमारा देसी नुस्खा सर्दी जुकाम नज़ला और खांसी से संबंधित है। आज का हमारा नुस्खा नंबर 1 चम्मच अजवाइन को बारीक पीस लें और एक रुमाल में रख कर सूंघने से बहती हुई नाक में आराम मिल जाता है। आप किसी भी कॉटन का कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। नुस्खा नंबर 2 1 चम्मच सरसों के तेल को 1 कली लहसुन में डालकर कटोरी में 30 सेकंड तक गर्म कर लें। फिर हल्का गर्म रहने पर एक एक बूंद अपनी दोनों नाक में डाल लें, उससे भी आपको जल्द आराम हो जाएगा। नुस्खा नंबर 3 1 चम्मच हल्दी 1 कप कुनकुने पानी में डालकर सुबह दोपहर शाम आप तीनों समय ये कर सकते हैं। उसको पीने से बहती हुई नाक में आपको आराम हो जाएगा। नुस्खा नंबर 4 सौंठ मुलेठी दालचीनी तीनों को बराबर बराबर मात्रा में मिला लें। आधी चम्मच सुबह आधी चम्मच शाम को कुनकुने पानी के साथ खाने से खांसी बलगम में जल्दी आराम मिल जाता है। मुलेठी का चूर्ण आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को शहद के साथ लेने से खांसी के ठसके और बलगम में भी राहत होती है। नुस्खा नंबर 6 सौंठ काली मिर्च आंवला मुलेठी का पाउडर इन चारों को बराबर मात्रा में ले लें। आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को कुनकुने पानी के साथ या आप चाहें तो शहद के साथ भी ले सकते हैं। उससे आपकी सर्दी जुकाम और खांसी इन तीनों में आपको आराम मिलेगा। तो दोस्तों, आज के हमारे ये 6 नुस्खे, यदि आपको मेरे नुस्खे पसंद आते हैं तो प्लीज़ उसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यदि आप अपने कोई सजेशंस देना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।